grandson should answer first because they know him like his birthday day. Looking forward to it, like, we wish like dad was here or he could hear us. Just a second. You're not coming in the plane. So we can I think push up because I'm wondering why she's in the corner. You wanna sit here? No. In the middle of the As we all know that today is the 54th anniversary of Mr. K.K.'s birth anniversary, so what you would like to say as you are like very connected to your dad? We've been looking forward to doing this since a while now. Dad had never heard us perform on stage or sing Hindi specifically. So a lot of the times when we were in rehearsal, we were hoping, we were imagining him beside us and just wondering what he would be like, how his energy would be and how excited and how he'd be joking around. And it's a bittersweet kind of a moment for me and Tamra. We're excited to bring the music for everyone who loved Dad, but it's also hard for us because we're just imagining how proud Dad would have been of us. And it's weird to be like in Dad's place, like on stage, because normally we're in the audience and we're looking at him, and now we're on stage and hopefully he's looking at us. Yeah. Normally we see him perform with the band guys who we're going to play with, and now being able to do that with them makes us feel connected to him. So, we're just looking forward to... Excited. Yeah, we're excited. A little nervous too. Very nervous. Yeah, quite nervous. And we just hope the show goes off well. Yeah. Sir, what would you like to say? What kind of bonding was your bonding with KK sir? Well, I introduced KK to the world of music as a young artist. और उस टाइम जब मैंने पल और यारो दोस्ती जैसे गाने के साथ केके को इंट्रोड्यूस किया था, इट वाज एन अमेजिंग टाइम. मुझे याद है कि जब वो एल्बम रिलीज हुआ था, ही केम टू मी एंड सेड, लेस फाइनली माय ड्रीम इज कम ट्रू, आई हैव ऑलवेज वांटेड यू टू मेक माय एल्बम एंड इट्स हैपेंड. और उसके बाद सो मेनी ईयर्स लेटर टू रिक्रिएट यारी नंबर वन, वही यारो दोस्ती का जो गाना है, एंड टू हैव नकुल एंड तामरा सिंग फॉर मी इन द सेम स्टूडियो, और वही स्टूडियो में जहाँ केके ने गाया था, वही जगह पे जहाँ केके खड़ा रहता था, दे स्टूड एंड सैंग. एंड आई थिंक इट आई एम ब्लेस्ड बिकॉज आई हैव गॉट टू लिव द होल सॉन्ग वन मोर टाइम विद यारी नंबर वन एंड विद नकुल एंड तामरा. आई थिंक इट्स अ वेरी वेरी स्पेशल मोमेंट. और आज केके का बर्थडे है तो मुझे लगता है कि ही इज़ ऑल्सो स्माइलिंग एंड मेरे तरफ से एक स्लाइस केक तो खाएगा. One from my side, he's going to have for sure. It was a very special moment, and Lizzie made it really comfortable for us. He was like, just do your thing. There was no pressure, and it just a very comfortable, fun environment. And that whole vibe of Yaro really got recreated because of that, and so we couldn't be happier, and we're excited to perform it today too. I'm totally looking forward to your performance. You know why? Because not only are you KK's kids and you're talented and all, but what I love about the way you all take your songs and make it your own. I think, I just heard Tadap Tadap, Tamra's version. I think it's fabulous. Thank you. They've got the talent. So I think it's going to shine tonight. Yeah. Thank you. Hopefully, yeah. जिस तरह से सर ने अभी कहा कि स्टूडियो में जब आप दोनों को देखा तो केके सर की कुछ याद आई, तो क्या कुछ सर से आपने सुना केके सर के बारे में, कुछ उस मोमेंट्स के बारे में क्या कुछ आप शेयर करना चाहते? एक्चुअली लाइक नकुल व्हेन ही वेंट इन टू रिकॉर्ड हिज लाइक फ्यू लाइंस, वी ऑल लाइक मी लेस्ली अंकल मॉम, वी वर शॉक्ड बिकॉज़ वी वर जस्ट लाइक आर यू सिंगिंग, इट साउंडेड एग्जैक्टली लाइक डैड, सो वी थॉट दे जस्ट प्लेइंग डैड्स वोकल्स. And then all three of us looked at each other like, are you singing?
And it was Nakul, so that because was like pretty Nakul has never really sung in Hindi. Yeah. And for the first time he was singing in Hindi. So Abhay, jo sound engineer the, he was the assistant engineer jab humne Yaro Dosti originally KK saath record kiya tha. Today he was the chief engineer. So he was sitting at the, and we have recorded KK so many times in the studio. We know what his sound, his voice sounds like on the speaker. Aur jab Nakul ne jo pehla line gaya na, I saw Abhay aise computer pe tha, aisa ho gaya. Shocked, and I was shocked because it sounded like KK singing. So I'm really surprised that you sound so similar to your dad, but I think you got your own vibe, and I think that's what's going to make you special. Like, he doesn't sound exactly like dad, but he just has he's got the voice. He has that unique thing, you know what I mean? Like, he's got the voice, but the soul is his. And that's what makes it special. Yeah, it was a funny moment. I saw them kind of wince, and I was like, okay, did I do something wrong, or like did something technical happen? So I stopped singing, and I thought, you know, they're playing back dad's voice. And it was just a funny... It was yours. Kind of, Well, jab ye cheeze pata chale ki aaj Felix mein concert hone wala hai, sabhi news spread out, kya kuch comments aaye, kitne Twitter ke kitne tweets mile aap sabhi ko, like there are n number of fans still, they like listen to all that songs, they remind all that. Yeah, for sure. I mean, Dad's fans have just been showing us like so much of love and like encouragement for this gig. It actually came as a shock to us because, I mean, we always knew Dad was big, but for us, he was just Dad, you know. And then when we started receiving these messages after Dad went, the kind of love that people have, genuine love, is... Yeah, it's like they haven't even heard us sing. They haven't heard us sing, and they're like, we'll support you, we love your voice. Like, passed on to us without even like listening to us. So it's, I mean... So you can see how much goodwill he's created just with the songs. And the personality that he was. And I think, because I've seen many people come and go in my lifetime. But when, unfortunately, that night when he left, I've never seen so many people shocked across the board. I was called by so many radio stations to be interviewed, but jo mujhe interview kar rahe hai, RJ wo khud ro rahe hai. It's never happened to me. So it's all real. Wo sab dil se hai, kyunki KK ne jo gaane gaye hai na, सब दिल से गाए हैं और आपके दिल तक पहुँचे हैं इसीलिए यू लव हिम बिकॉज इट्स अबाउट नथिंग एल्स इट्स अबाउट म्यूजिक एंड हिज हार्ट एंड हिज सोल एंड हिज सिंसेरिटी इन व्हाट ही सैंग एंड आई थिंक दैट्स व्हाई द पीपल लव हिम जिस तरह से सर ने अभी कहा कि गाने सुनते ही आरजे भी रो देते हैं लाइक वही जो एक फीलिंग होती है इसीलिए आप कुछ ऑडियंस के लिए अगर कुछ थोड़ा बहुत गुनगुनाएं बिकॉज दे आर वेरी एक्साइटेड He wants to sing some lines. यारो दोस्ती बड़ी ही हसीन है ये ना हो तो क्या फिर बोलो ये जिंदगी है I think first of all, you know, at Market City Mall, I was just walking in and I said, what a fabulous concert area, Dublin Square mein jo space hai, ki mall ke andar hum actually hamare audience and hamare fans ke liye perform kar sakte hai. I think that's not available in many places in India. So this is a very unique place. Or I think we are privileged to perform here because, you know, whether it is raining or not, it doesn't matter. Everybody is in a comfort zone. It's beautifully done up, and I think it's a special place and rock and roll. It's like a world within itself, you know, like its own little space. Yeah, there's no place like this. So, and you know, the fact that Dad performed here, sirf 5 mahine pehle, is a big honor for us to be performing at the same place and just excited and. Looking to get to it now. Thank you. We go to the stage now. It's performance time. Thank you, everybody. Thank you. Ah, you heard good. Thank you. I wanted to tell you about something. I was trying to get you guys on. I'll tell you after because now it is another time. But there's something.
आज केपी सर का 54th बर्थडे है एज वेल एज लाइक पीपल आर वेरी ईगर टू नो दैट आज फिलिक्स मॉल में कॉन्सर्ट किया जा रहा है केपी सर को लाइक एक अप्रिशिएशन करने के लिए क्या कुछ हासिल करना चाहिए ऐसे मौके पर एक ही चीज़ कह सकता हूँ कि बस के जहाँ भी रहे खुश रहे दिल से दुआएं उसके लिए उसने पूरी ज़िंदगी बहुत अच्छा काम किया और इतना अच्छा काम किया कि लोग उसको हमेशा याद रखेंगे और उसके परिवार वालों को मैं इतना कहूँगा खैर उनके ऊपर क्या बीत रही हो तो वो लोग जानते हैं लेकिन मैं इतना कहूँगा कि बस सब्र से काम लो के कहीं गया नहीं है हम सबके बीच में ही है वो और उसने इतना अच्छा काम किया है कि हम कोई उसको भूल नहीं पाएंगे साथ ही भी जानना अरे वो तो बड़ी मज़ेदार कहानी थी उसकी बात ही कुछ और थी क्योंकि उस वक्त मैं भी स्ट्रगलर था और केके को पहली बार मैं वहीं मिला था जब मैंने तड़प तड़प के का ट्रैक किया था मैं फर्स्ट टाइम उसको तभी मिला था तो सबसे अच्छी बात मुझे उसकी यही लगी थी कि बड़ा ऑनेस्ट था मैंने जब उसको तड़प तड़प के गाना गा के सुनाया तो बड़ा बड़े मूड में आके बोलता है अरे इस्माइल भाई ये गाना क्या मैं पॉप सिंगर हूँ मैं इस तरह के गाने तो मैंने कभी गाए नहीं और इस तरह का गाना मैं गा भी नहीं सकता ये तो बहुत मुश्किल गाना है तो मुझे बहुत अच्छा लगा उसकी एक मासूमियत देखा ना मैंने वरना हर आदमी पहले ये सोचता है कि मैं कोशिश करता हूँ हो गया तो गा दूँगा इसका वैसा नहीं था इसने पहले ही मना कर दिया कि इस तरह का गाना मैं गा ही नहीं सकता हूँ तो मैंने कहा यार तुम उसकी फिक्र मत करो तुम ऑनेस्ट आदमी हो और मुझे सिर्फ तुम्हारी आवाज़ की ज़रूरत है गाना कैसे गवाना तुम वो मुझ पर छोड़ दो हाँ फिर बाद में आप बोलना मत कि यार मैंने ठीक से गाया नहीं या मुझे गाना नहीं आता है तो बहुत बिंदास था वो और जब गाया तो ऐसा गाया कि आप यकीन मानिए तब से जो लोगों ने रोना शुरू किया तो आज तक रो ही रहे तो बहुत बड़ी बात है ना देखिए जब तक हम लोग भी जिंदा है उसको भूल तो नहीं सकते क्योंकि आपका काम ही आपको अमर बना देता है तो उसने मेरा ही गाना नहीं उसने और भी बहुत सारे गाने बहुत अच्छे गाए हैं वो बात अलग है कि तड़प तड़प के एक यादगार गाना बन गया उसकी ज़िंदगी में और मुझे हमेशा एक बात वो बोलता था जब भी कहीं रास्ते में मिल जाता था या कहीं स्टूडियो में मेरी मुलाकात बहुत कम थी उसके साथ और कभी बात बात भी फ़ोन वोन पे कभी नहीं क्योंकि वो भी अलग तरह का इंसान मैं भी अलग तरह का तो लेकिन वो जब भी मिलता था बहुत प्यार से मिलता था और वो एक ही चीज़ ऐसे हाथ जोड़ के बोलता था इस्माइल भाई बहुत फिर वो वैसे ही मस्ती में ही मिलता था बोलता यार आप आज मैं आपको सच बोल रहा हूँ आप पूरी ज़िंदगी आप मुझे गाना मत देना आपने एक गाना ऐसा दे दिया कि अब मैं पूरी ज़िंदगी के लिए काफ़ी है तो तब भी उसकी ऑनेस्टी में देख के बड़ा खुश हो जाता था और वाकई वैसा ही था क्योंकि मैं तो कभी उसका लाइव शो देखा नहीं बट जैसे उसके बैंड वाले थे जो उसमें से कल्याण जो गिटारिस्ट है वो मेरे बहुत अच्छे दोस्त है तो हमेशा एक ही चीज़ बोलते थे कि इस्माइल भाई मतलब केके के गुजरने के 15 दिन पहले तक भी उसने यही बात कही कल्याण ने मुझसे कि आपके गाने के बिना एक तो शो कंप्लीट नहीं होता और वो आपकी एक स्टोरी सुनाता ही सुनाता है बोले अब तो इतना हो गया कि हम लोग ऐसे उसके केके के साथ में सारे डायलॉग बोलने लग जाते हम लोग को भी याद हो गया मतलब इतना सुन सुन के पक गए तो उसके मुंह से बस ऐसे ही निकला था 15 दिन पहले की बात है तो अच्छी बात है क्योंकि वो किस्सा भी वैसा ही था जिस तरह उसको हम लोगों ने गाना डब किया था तो कहानी भी वैसी थी वो यादगार कहानी थी और उसने वो दोहराई हमेशा
क्योंकि सुबह 4 बजे उसको नींद से उठाया हमने स्टूडियो में, आ गया था वो 10 बजे, तभी मेरे ट्रैक पे काम चल रहा था। सुबह 4 बजे मेरा काम ख़त्म हुआ तो उसको हमने सुला दिया था वो चेयर पे, उठाया, ठीक है उठ जा, गाएगा ना, तो बोलता हाँ हाँ गाऊँगा। और सोचो सुबह 4 बजे उसने गाया ये गाना, और कितना अच्छा गाया, सारी दुनिया के को दिल को छू के निकल गया। मैं बस दुआ है मेरी उसके लिए कि वो भी खुश रहे, उसका परिवार भी खुश रहे, और हमेशा उसके परिवार को कभी ऐसा लगे नहीं कि वो चला गया। मैं चाहूँगा ऊपर वाले को कम से कम उन लोगों के साथ इतना व्यवहार रखना ताकि उनको मिसिंग ना लगे, क्योंकि केके की बीवी हो या उसके बच्चे हो, नेचुरली उनकी ज़िंदगी में ये बहुत बड़ी चीज़ निकल गई है। तो मैं ऊपर वाले के लिए इतना ही बोलूँगा कि केके के जन्मदिन पर मैं ये गिफ्ट देना चाहता हूँ कि मेरी ये दुआ तो सुन ले, उसके परिवार को उसकी कमी कभी खले ना, हमेशा ऐसा लगे कि वो हमारे साथ ही है। पहली बात तो है कि बहुत अजीब लग रहा है कि कभी सोचा नहीं था ज़िंदगी में कि हम ऐसे आएंगे जब केके यहाँ नहीं होगा, और केके का बर्थडे सेलिब्रेट करेंगे जब केके नहीं होगा। तो हम लोगों के लिए, सबके लिए, हम तीनों के लिए आई थिंक बहुत अटपटा मोमेंट है, बट ऑफकोर्स ज़िंदगी का सच है, ज़िंदगी तो चलती रहती है। और हम, मैं सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हूँ नकुल और तामरा के लिए, क्योंकि ये आज उनका, उनके केके की लेगेसी को वो लोग आगे लेके जाने वाले हैं, और वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू हियर देम। एंड देन मैं चाहता हूँ कि तामरा और नकुल मेरे लिए जैसे केके ने गाया, वैसे भी मेरे लिए वो भी गाएं, तो हम लोग बहुत बहुत खुश हैं कि आज फॉर्मली वो दोनों लॉन्च हो रहे हैं। मैम, मैं सबसे पहले ये कहना चाहूँगी कि फिनिक्स मार्केट सिटी में ये प्रोग्राम हो रहा है, आई जस्ट वॉन्ट टू करेक्ट दैट। और मैं बहुत खुश हूँ कि नकुल और तामरा अपना डेब्यू कर रहे हैं, स्टेज का डेब्यू कर रहे हैं। आई एम श्योर रिलीज़ तो उन्होंने और भी गाने किए हैं, और जैसा विशाल ने कहा, ऑब्वियसली इट्स नॉट एन आइडियल सिचुएशन, के ये नहीं सोचा था कभी कभी कि हम केके की एब्सेंस में हम उनको एनकरेज करेंगे, उसके सामने करते तो और अच्छा लगता, क्योंकि केके की जो वो स्माइल है, वो एक डिम्पल पढ़ के साथ में, उसमें हमें बहुत अच्छा लगता। स्कूल में भी केके ज्योति ज्योति से मिलते रहते थे, तो तामरा और नकुल की बात होती थी। इनफैक्ट बाद में केके गॉट सो बिज़ी विद हिज कॉन्सर्ट्स, सब हम सब अपने अपने कामों में बिज़ी हो गए, कि स्कूल में हम पेरेंट टीचर मीटिंग या जो कॉफ़ी हाउस या और प्रोग्राम्स होते थे हमारे बेटे आसमान के स्कूल में, वहाँ हम मिलते थे, क्योंकि नकुल और तामरा भी वहीं स्कूल में पढ़े हैं। तो वो अजीब लग रहा है एक, लेकिन शायद ज़िंदगी में जिम्मेदारियाँ इसी तरीके से आती हैं, और लेगेसी भी इसी तरह से शायद जाती है, चलाई जाती है और आगे लेके जाई जाती है। तो लुकिंग फॉरवर्ड टू लिसन टू तामरा एंड नकुल, एंड फिर देखते हैं आगे साथ रहेंगे। मैं बस ये कहूँगा कि मैं केके को बहुत मिस करता हूँ। मैं इससे पहले भी यही कहा था कि केके का ओरिजिन इज़ फ्रॉम केरला, इवन दो उनका चाइल्डहुड पूरा दिल्ली में था, लेकिन जब हम लोग स्कूल में पढ़ते थे और उनके गाने
रिलीज़ हुआ करते थे, ढेर सारे इंटरव्यूज़ पे यू नो ही यूज़्ड टू से कि मैं ओरिजिनली फ्रॉम त्रिशूर केरला. बहुत गर्व की बात है भैया हम सब के लिए, बिकॉज यू नो हम लोग भी वी वॉन्ट टू लुक अप टू समबडी ना, कि कोई हमें वो रास्ता दिखाए ताकि हम कैसे एक अच्छा सिंगर बने. और उन्होंने करके दिखाया पहले इन टर्म्स ऑफ यू नो मलयाली सिंगर्स इन बॉलीवुड. और ही इज़ डेफिनेटली मेरा वन ऑफ द बिगेस्ट इंस्पिरेशंस ताकि मैं वो स्टेप लूँ कि मैं इंडस्ट्री में आके एक सिंगर बन जाऊँ, एक म्यूजिशियन बन जाऊँ. सो उसकी वजह से मैं KK को बहुत मिस करता हूँ. डेफिनेटली मैं बस उनकी फैमिली और नकुल और तामरा सबको मैं बस नो लव और क्या कहूँ, बस दुआएँ बस मांगता हूँ भगवान से. बिकॉज यू नो इट्स वेरी वेरी हार्ड मोमेंट, क्योंकि अगर सब लोग KK को जान यू नो अगर कोई भी सुनेगा वो लोग जानते हैं कि KK इज़ वन मोस्ट डिसिप्लिन्ड हेल्थी हार्ड वर्किंग फैमिली लविंग पर्सन. और ऐसा एक इंसान को खोना इज़ वेरी वेरी पेनफुल. KK की याद में क्या थोड़ा कुछ अगर उनके लिए जोड़ना है, क्योंकि सभी फैंस आप देख रहे हैं और आज भी जब भी कोई सुन रहा है तो लाइक उन्हें लगता नहीं कि KK हम सबके बीच नहीं है, आज भी लगता कि वो है हमारे साथ ही है. इसीलिए शो का नाम KK फॉरएवर है ना. हम तीनों मिल के गा देते यार दोस्ती. सर आप स्टार्ट करिए. यारों दोस्ती बड़ी हसीन है, ये ना हो तो जिंदे बोलो थैंक यू. बस यही कि आई थिंक हम सब तामरा और नकुल को बहुत सपोर्ट करें, उन्हें इनकरेज करें, बिकॉज दे आर वेरी टैलेंटेड. सो और जितना प्यार KK को दिया था उससे ज़्यादा प्यार नकुल और तामरा. नीड इट. थैंक यू. कि हम सब बहुत आई थिंक अ प्रिविलेज जनरेशन है जिन्होंने उनका म्यूज़िक सुना है. एंड इट्स अ
you have to celebrate, you know, the amount of love he's gotten, the sort of songs he's done. And I think aaj mujhe bahut acha lag raha hai ki main is unke birthday celebration ka part hu. Afsos hai ki wo aaj hamare sath nahi hai, but you know, I feel like unka pura career hum sabko celebrate karne ka aaj mauka mila hai. And mujhe khushi hai ki aaj main उस ग्रुप का पार्ट हूँ. आई डोंट नो, आई थिंक ऑल हिज सॉन्ग्स, मैं आई एम अ लिसनर मैम. आई थिंक मुझे व्हेन यू टॉक अबाउट के सर, आई हैव ग्रोन अप लिसनिंग टू हिज सॉन्ग्स एंड जस्ट उनका सॉन्ग आई थिंक अटेम्प्ट करने के लिए यू नो बहुत बड़ी बात होती है. बट आई फील लाइक आई एम अ लिसनर, आई एम अ फैन एंड आई वुड लिसन टू ऑल हिज सॉन्ग्स. आई थिंक इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट कि कोई यू नो किसी की डेथ हो जाना इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट. बट आई डोंट थिंक कोई अपने साथ ये जानबूझ के करना चाहता है. आई थिंक ऐसी सर्कमस्टेंसेज शायद लाइफ में पैदा हो जाती हैं दैट यू नो ऑल दिस हैपेंस. आई मीन इट्स वेरी सैड. आई जस्ट फील लाइक you all should, irrespective of the concert, you know, just enjoy his whole career. I feel, you know, the kind of songs he's done, I feel like agar hum you know, if he's one of your favorite artists, the fact that you just listen to his songs even after, you know, he's not with us anymore, I think is you know, a blessing for us. And it's just I think aise hum shayad unko shraddhanjali de paye on a daily basis, you know, as fans. एक्चुअली मैं यहीं रहती थी, मैं अभी शिफ्ट हुई हूँ एंड मैं बहुत आ चुकी हूँ मार्केट सिटी. एंड आई थिंक इट्स बिन यहाँ बहुत पिक्चरें देखी हैं मैंने. आई थिंक इट्स अ ग्रेट एनवायरनमेंट एंड पीपल हैव परफॉर्म्ड हियर. आई थिंक इट्स वेरी ग्रेट, इट्स रियली गुड एंड आई लुक फॉरवर्ड टू सॉर्ट ऑफ यू नो being on stage with people. I'm not going to sing but just you know to share the stage with artists that are celebrating KK sir's life today. Thank you, ma'am. Thank you. Hard jao side ho jao piche aa. Sir kaise ho? Aap kaise ho? Badhiya badhiya badhiya. इंतजार कर रहे हैं आपका. और आपका आप हो गया क्या सर? यहाँ बैठेंगे? यस यस सर. हाय. काफ़ी मिक्स सा फीलिंग है एक्चुअली. जब आ रहे थे यहाँ तो समझ नहीं रहा था, आ रहा था मुझे कि कैसा लग रहा है ना. सो टू बी ऑनेस्ट इट इज़ काइंड ऑफ लिटिल लॉस्ट, डोंट नो. इट्स सेलिब्रेशन ऑल्सो, डेफिनेटली वी हैव टू सेलिब्रेट हिज म्यूज़िक एंड हिम एज ए पर्सन ऑल्सो. वो इंसान भी बहुत ही खूबसूरत थे, बहुत ही अमेजिंग थे एक्चुअली. सो दैट्स वाई आई थिंक सब इकट्ठा हुए हैं. और उनके बच्चों को भी मिला मैं, अच्छा लगा. तमारा और नकुल बहुत ही अमेजिंग है वो भी. उन आई थिंक जो मैं समझा हूँ कि उनको वो उनके पिताजी से मिला है, वो एक जो ऑरा होता है, एक जो दुनिया को कैसे लेने के लिए यू नो विथ ए यू नो पिंच ऑफ सॉल्ट, वो वैसे ले रहे हैं. एंड उनका ये अच्छा एक्सपोजर है. आई रियली होप एंड विश देम ऑल द बेस्ट फॉर देयर करियर इन म्यूज़िक. मैंने सुना है, बहुत उनके साथ जैम नहीं किया है, पर अच्छे म्यूजिशियंस हैं, सेंसिबल है, सेंसिटिव है. सो या इट्स अ मिक्स्ड फीलिंग डे, सब मिले हैं हम ये भी जानना चाहेंगे कि
यादें तो एक तो उनके बैंड से बड़ा जुड़ा हुआ हूँ मैं, जो उनका बैंड का हिस्ट्री रहा है 25 साल से, कल्याण बरुआ, जेडी, रिंकू, लिंसे नाओ, पहले ड्रम्स में, लिंसे बाद में आया, जिस दिन लिंसे आया था उस कॉन्सर्ट का भी कहानी है आई थिंक बहुत पहले. आई वॉज गोइंग ऑन स्टेज बिफोर के और हमारा मतलब एक ही कॉन्सर्ट में हम दोनों बजा रहे थे, आगे पीछे था. तो वी मेट फॉर द फर्स्ट टाइम आई थिंक सो क्लोजली, और उन्होंने आके हमने थोड़ा टाइम बिताया वहाँ पे. और उस दिन वो लिंसे को टिटू से ड्रम चेंज ओवर कर रहे थे, लिंसे जो नया ड्रमर, तब नया था, अब तो बहुत पुराना. सो के गिव मी दिस कॉन्फिडेंस ना, ऐसे मिलके, आई वाज न्यू कमर इन द म्यूज़िक सीन, तो ऐसा एक एनर्जी दिया उन्होंने कि मैं जो एक एंग्जाइटी होता है शो से पहले वो रिलैक्स हो गया था. इसके बाद के का शो है, ये एक था कि यू नो इसके बाद के है, तो मुझे बचपन से सुनते आए हैं यू नो ऑल ऑफ द सॉन्ग्स, यारो, पल, तो ही मेड मी वेरी कंफर्टेबल, फील एट होम. एंड देन मेरे शो के बाद जब उनको देखा मैंने, हाउ कंफर्टेबल ही इज़ ऑन स्टेज, ये एक तरह का सीख ही था मेरे लिए, बहुत अच्छा लगा. एंड ऐसे कुछ बातें हैं. अच्छा, सॉरी आपको देख नहीं पा रहा हूँ, लाइट बहुत ही तेज है, तो इट्स ओके. स्ट्रेस लेवल तो अब म्यूज़िक और इंडस्ट्री में नहीं है, वैसे ही लोगों को है. इतना ज़्यादा बर्नआउट हो रहे हैं लोग, पहले लोगों के हाथ में इतना वक्त होता था, अब किस मतलब यू नो अब कुछ सालों से ऐसे लगता है कि टाइम इतना फास्ट जा रहा है, तो वो जो स्ट्रेस लोग ले रहे हैं वो तो है कहीं ना कहीं. आई थिंक वी हैव टू लर्न फ्रॉम दिस कि इतना स्ट्रेस नहीं लेना है, यू नो आप नहीं भी रहे तो दुनिया चलता है. आपको लगता है आप कैमरा खा नहीं रहे, कैमरा चला रहे हैं, नहीं चलाएंगे तो कंपनी नहीं चलेगा, ऐसा कुछ नहीं है. आई थिंक हमें अपना टाइम चुराना है अपने लिए, अपने फैमिली के लिए, अपने हेल्थ के लिए, एंड उसके बाद जो लिखा है वही होता है, वो तो कह नहीं सकते. इफ यू टॉक अबाउट के ही वॉज ए फैमिली मैन, एंड वो हम तो ज़्यादा मतलब सोशलाइज करते हैं शायद, वो मैं थोड़ा कम ही करता हूँ, वो मेरे से बहुत ज़्यादा कम करते थे. तो ये तो किस्मत में जो लिखा है, वी हैव टू जस्ट टेक इट एज इट कम्स. जस्ट सबको बोलूँगा कि कुछ ख़ास ऐसा अचीव नहीं करना होता है, मतलब ठीक है जो दिल से कुछ करो उसको कोई अगर रिस्पेक्ट आपको देगा, दिल से कर रहे हो रिस्पेक्ट, तो वो बहुत अच्छी बात है, उतना ही काफ़ी है. डोंट गो पुश योरसेल्फ सो मच कि आपका हेल्थ पे असर हो जाए. आई थिंक सबसे बढ़िया बात तो ये कि हम इस दुनिया में एक और दिन जी पाए ना, वही बहुत खूबसूरत है. तो टेक वन डे एट अ टाइम, खुश रहें, अपने अंडरस्टैंड हु लव्स यू, स्पेंड टाइम विद द लव वंस, उसके आगे जो लिखा है जैसे लिखा है होगा. मैं चाहता था कि फिनिक्स सिटी गोरेगांव में हो मेरे घर के पास, ये तो आने में बड़ा तकलीफ होता है, बहुत ट्रैफिक होता है बॉम्बे में कहीं भी जाओ, लेकिन फिनिक्स सिटी ही है जहाँ पे हमें कॉन्सर्ट करने को मिलता है. सो आई रियली एम थैंकफुल टू द यू नो प्लेस, क्योंकि उन्होंने ऐसा एक जगह डिज़ाइन किया है, बहुत कमी है बॉम्बे में ऐसी जगहों का. सो आई थैंक देम. फिनिक्स सिटी हर जगह एक हो मैं चाहता हूँ, और हर जगह हम शो कर पाएँ. बहुत शो मैंने खुद ही किया है यहाँ पर, एंड इट्स नाइस कि बॉम्बे में ऐसा एक वेन्यू है. आज माफ़ कीजिएगा अभी मुझे जाना ही स्टेज पे भी, मैं लेट भी पहुंचा, बट मेरे टाइम पे पहुंचा हूँ, ऐसा नहीं लेट पहुंचा हूँ, बट माय सॉन्ग इज़ नाउ, ठीक है. थैंक यू.